Hello students, a very very good afternoon to all of you. Welcome to Unacademy. This is a very special class on important debut novels of important writers in English literature. So this is the first part of the video. In tomorrow's class we will cover some more important debut novels. But before starting, I want to give you a brief introduction about myself. My name is Brishti Mukherjee. I have qualified NTA UGC NET exam in English literature 3 times and also qualified West Bengal SET examination. I have 10 months of teaching experience. Moreover, I have also topped in NPTEL online course from IIT Madras 3 times. Yes, good afternoon. Welcome. Now I will talk to you about Unacademy. So Unacademy, as you all know, it is the largest learning platform in India. So if you want to access Unacademy, then first of all, you need to download Unacademy learning app from Google Play Store. And then you should click on the category of NTA UGC NET. And if you want to take subscription, then you can go for 12 months or 24 months subscription plan. If you use my referral code BRISHTI10, you will get 10% discount in your overall price. And as per the new initiative of Unacademy, you can also use my referral code to unlock your free classes. Okay, so also please do that. Yes, Archana, good afternoon. Welcome. Now, another thing is that the upcoming batch for NTA UGC NET will start very soon. So please take your subscription as early as possible. And using my referral code, you can get access to the classes of all these top educators. And another thing is that the price hike has been extended by a week due to high demand. So please take your subscription as early as possible. And this is my profile on Unacademy Learning app. So please click on the follow button so that you will be notified every time I will post a new class. Hello Nishtha, good afternoon. Welcome. And these are the links of the two Telegram channels. So those of you who are not yet part of the Telegram channel, please join it so that you will be notified each and every classes of mine, both special class and also YouTube classes. Okay. So yes. Okay, so let's begin. Yes, I will request all of you to please like this video and share this video with your friends so that many more students can join. So please do that also. Okay, so let's begin. Okay, so debut novel, you all know, debut novel means the first novel of the writers. The first novel of the writers. Actually, the word debut means first, right? So, okay, Archana, thank you. So, debut means first, right? So, debut performance, debut novel, debut poetry. So, the word debut actually means the thing that is first done by any person, okay? So debut novel also means the novel written by a writer for the first time. So today we will discuss some of the debut novels of English literature. So the very first novel we are going to talk about, that is The Adventures of Roderick Random, published in 1748. The Adventures of Roderick Random, published in 1748. Okay. So, this is a novel written by Tobias Smollett.
Tobias Smollett, you all know that Samuel Richardson, Henry Fielding, Tobias Smollett and Lawrence Stern, इन चारों नॉवेलिस्ट को हम कहते हैं फोर व्हील्स ऑफ इंग्लिश नॉवेल. उसमें ही एक व्हील है टोबिया स्मॉलेट, एंड टोबिया स्मॉलेट हैज रिटन दिस वर्क द एडवेंचर्स ऑफ ब्रॉडरिक रैंडम. इट इज हिज डेब्यू नॉवेल, द वेरी फर्स्ट नॉवेल. सो इट इज पार्शियली बेस्ड ऑन हिज ओन एक्सपीरियंस एज अ नेवल सर्जन्स मेट. सो ही इज एसोसिएटेड विद अ नेवी. ओके, ही हैज पार्शियली सर्व्ड एज अ नेवल ऑफिसर्स अ नेवल सर्जन्स मेट. ओके, ए नेवल सर्जन्स फ्रेंड. So this novel is based on that experience of Tobias Smollett, and it is also a picaresque novel. You all know what is picaresque novel. I have told you in the literary term class that picaresque novel means a novel which is talking about the development, the character development of a rogue or bastard, picaro, right? So picaresque novel. It is also a picaresque novel, and it is influenced by Don Quixote by Miguel Cervantes and Gil Blas by Lasage. Lasage is a French writer. So these two are also very famous picaresque novels. So this novel, The Adventures of Roderick Random, is influenced by Don Quixote by Miguel Cervantes and Gil Blas by Lasage. Hello Suman, good afternoon, welcome. Okay, Suman aaj sahi time par aaye. Chalo, theek hai. So we are discussing the very first work, okay? So Don Quixote and Gil Blas ke dwara is work influenced hai, and setting is 1730s and 40s, okay? And yes, based on traveling picaresque. Haan, keh sakte ho sun. Yes. So Roderick Random is the name of the protagonist, okay? Roderick Random is the name of the protagonist of this novel. Now what is the main plot of the novel? Who is Roderick Random? Roderick Random is the son of a lower class woman and Scottish gentleman. So his father is a Scottish gentleman, but his mother is a lower class woman. So he is a kind of, you know, hybrid identity in that sense. Okay. But what happens that after giving birth to him, his mother dies and his father becomes insane, mad. Now, Roderick Random spends his life by attracting the attention of wealthy women. So that was his only concern, that he wants to attract the attention of wealthy women, and finally marries a woman called Narcissa. Finally marries Narcissa. Hello, Meenakshi. Good afternoon. Welcome. Okay. So that is about Roderick Random. So Roderick Random ka क्या प्लॉट है, ये टोबियस स्मॉलेट का वर्क है. और याद रखना कि दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट पिकारिस्क नॉवेल से ये इन्फ्लुएंस्ड है. वन इज डॉन किहोते एंड अनदर इज गिल ब्लास, राइट? एंड इट इज टॉक्स अबाउट अ पिकारो, अ रोग हुज नेम इज रोडरिक रैंडम, एंड ही इज बेसिकली द सन ऑफ अ लोअर क्लास मदर एंड अ स्कॉटिश हाई क्लास जेंटलमैन फादर. बट व्हाट हैपेंस दैट ही सून बिकम्स almost orphan because his mother has died and his father has gone mad. So now he has to survive on his own terms. That is why he spends his life by attracting the attention of wealthy women. Why? Because he is in need of money. So as his father is mad, his mother has already died. So now he is in search of money. So that is why he tries to attract the attention of wealthy women so that he can marry them and grab their wealth. So that is his main purpose, right? And finally, he marries Narcissa, and the marriage is a happy marriage. Okay. So that is the main plot of this novel. This work, The Adventures of Roderick Random. Okay. Yes. Tobias Smollett is not only a novelist, he is also a poet, and his other novels are The Adventures of Peregrine Pickle. These are some of his other important novels: The Adventures of Peregrine Pickle, The Adventures, The Expedition of Humphrey Clinker, okay, Expedition of Humphrey Clinker.
So these are some of his other important works, right? And another important thing is that Tobias Smollett's these works actually influenced Charles Dickens very much. So that is why he is also important. And as I have already told you that he is a part of the four wheels of English novel along with Richardson, Fielding and Laurence Sterne. Right? So that is about Tobias Smollett. And another thing is that Tobias Smollett's full name had Tobias George Smollett. सो हम अक्सर जॉर्ज को ओमिट कर देते हैं लेकिन उसका पूरा नाम यह है टोबियस जॉर्ज स्मॉलेट. ही इज नॉट ओनली अ नॉवेलिस्ट, ही इज ऑल्सो अ पोएट. सो रिमेंबर दैट. ओके, नाउ कमिंग मूविंग फॉरवर्ड टू नेक्स्ट नॉवेल. आप अपना सारा नॉलेज हम लोगों को देने के लिए थैंक यू मैम. अच्छा सुमन, थैंक यू सो मच. नहीं, ये अक्सर कहा जाता है ना कि नॉलेज जितना दिया जाता है उतना बढ़ता है, विद्या दान करने से बढ़ता है ना. तो हाँ, ये बात सच है कि विद्या दान करने से बढ़ता है. तो मैं आप लोगों को दान कर रही हूँ, इससे मेरा भी यू नो नॉलेज इंक्रीज हो रहा है. तो बाकी मैं जब नेट की प्रिपरेशन ली थी तब मुझे भी इतने सारी चीज़ें नहीं पता जो आपको पढ़ाने के लिए मुझे अब पता चल रहा है. So it is also a very beautiful moment for me. Okay, so yes, thank you all my enthusiastic learners. Okay, chalo, moving on to next novel. Next novel kya hai? Maggie, a girl of the streets. So Maggie, ab sabki muh mein pani aa raha hai, I think. So Maggie is not that Maggie, okay, which we all love to eat. So wo Maggie nahi hai. विथ मैगी मसाला जो 3 मिनट में तैयार हो जाता है ना, तो वो मैगी नहीं है. मैगी इज हियर द नेम ऑफ द प्रोटैगनिस्ट. ओके, एंड द नॉवेल इज सबटाइटल्ड एज अ गर्ल ऑफ द स्ट्रीट्स व्हिच इज पब्लिश्ड इन 1893. हाँ अर्चना, यस इट इज ट्रू. ओके, सो मैगी इज द नेम ऑफ द मेन प्रोटैगनिस्ट एंड द नॉवेल इज सबटाइटल्ड एज अ गर्ल ऑफ द स्ट्रीट्स. यस, सो आपको याद रहेगा, इसी तरह आप याद रखो तो कि मैगी एक ऐसा नॉवेल है ना, तो मैगी नाम से आपको याद रहेगा. तो 1893 में पब्लिश हुआ अ गर्ल ऑफ द स्ट्रीट. ओके, सो हु हैज रिटन दिस नॉवेल? दिस इज रिटन बाय स्टीफन क्रेन. स्टीफन क्रेन हैज रिटन दिस नॉवेल एंड अनदर थिंग इज दैट इट वॉज पब्लिश्ड अंडर द स्यूडोनिम जॉनस्टन स्मिथ. So Johnston Smith was the pseudonym of Stephen Crane, and as it is the debut novel, that is why it is published under the pseudonym of Johnston Smith, right? Okay, so who is the protagonist? Jimmy is the protagonist, who is saved by his friend Pete and comes home to his sister Maggie and her brother Tommy. So what happens that Jimmy is the main character. So Jimmy is once fighting with some of rogue people, some of the bastard people, and from that fight actually Pete, his own friend Pete, has saved him, and then Pete brings him home to his sister Maggie and her brother Tommy. So Tommy is a very small boy, Tommy is a toddler, and Maggie is his elder sister. So Maggie aur Tommy ke house mein पीट जिमी को ले आते हैं वहां से छुड़ा करके. अब क्या होता है कि जिमी बिकम्स अ सीनिकल एग्रेसिव यूथ, वर्क्स एज ए टीमस्टर. ओके, अच्छा मैगी 2 मिनट में हो जाता है, ये सर चलो. ओके, सो यहाँ पर है वर्क्स. सो जिमी बिकम्स अ सिनिकल एग्रेसिव यूथ. सो जिमी का जो कैरेक्टर डेवलपमेंट है बहुत सिमिलर है, आप लोग कंपेयर कर सकते हो जिमी पोटर से. ठीक है, लुक बैक इन एंगर का जो जिमी पोटर है ना, तो जिमी पोटर के साथ आप कंपेयर कर सकते हो. जिमी पोटर भी एक वैसे ही एक कैरेक्टर है जिसके पास एग्रेशन है ना, वो फ्रस्ट्रेटेड हो चुका है आफ्टर द वर्ल्ड वॉर. दैट इज वाई ही इज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ एंग्री यंग मैन, राइट? So in the same way, this Jimmy, here the main protagonist is also Jimmy. So Jimmy also develops as a cynical, aggressive youth. So he's a very rough and tough, very
that kind of thing. A very aggressive young man is Jimmy, and Jimmy finally gets a job as a teamster. So teamster ka kya matlab hai? Teamster ka matlab ye hai ki teamster is a kind of, you know, a kind of lorry driver who carries animals to the circus. To the circus or maybe to the, you know, forest in that sense. So, jo animal ko carry karta hai, that kind of a lorry driver. So, lorry mein jo cages mein animals ko le jane ke liye jo gaadi hai, us gaadi ka driver ka kaam mila tha Jimmy ko. So, that is teamster. Hello Shilpa, good afternoon. Yudhvir, good afternoon. Welcome. कोई मैगी खिला मैं आपको अच्छा सुमन नहीं अभी मैं मैगी खाना स्टार्ट कर दूंगी तो आप लोगों को पढ़ाएगा कौन है ना, तो ये ब्रेक हो जाएगा. मैगी मैं बाद में खा लूंगी. ठीक है ठीक है चलो. सो जिमी बिकम्स अ सिनिकल एग्रेसिव यूथ एंड ही फाइनली गेट्स अ जॉब ऑफ अ टीमस्टर. तो टीमस्टर कौन होता है? टीमस्टर इज बेसिकली अ लॉरी ड्राइवर और ए काइंड ऑफ ड्राइवर ऑफ ए कार, जिस कार में एनिमल्स को कैरी किया जाता है, मे बी टू द सर्कस और टू सम अदर प्लेसेस. सो एनिमल को कैरी करने के लिए जो स्पेसिफिक टाइप के केज टाइप जो कार होते थे, उसका ड्राइवर का काम मिला जिमी को. ठीक है, उसके बाद क्या हुआ? मैगी बिगिंस टू वर्क इन ए शर्ट फैक्ट्री एंड ट्राइज टू वू पीट हु इज अ बारटेंडर. तो मैगी ने क्या किया, जिमी ने तो इस जॉब को हासिल कर लिया और मैगी ने भी एक जॉब करना स्टार्ट किया एक शर्ट फैक्ट्री में. ठीक है, एक शर्ट फैक्ट्री में मैगी को एक जॉब मिला एंड मैगी ट्राइज टू वू पीट. मैगी ट्राइज टू यू नो अट्रैक्ट द अटेंशन ऑफ पीट. ओके, एंड बारटेंडर का क्या मतलब है? बारटेंडर इज वेरी सिमिलर टू बारमैन. ओके, बारमैन जो एक बार में काम करता है, जैसे बारमेड होता है वैसे ही पीट को मिला बारमैन. तो बारमैन का मतलब है कि जो बारकीपर होता है, जो अल्कोहल सर्व करता है, ड्रिंक सर्व करता है. ठीक है, पूरे बार का जो खाने का जो बंदोबस्त है उसे देखभाल करता है जो पर्सन, उसे कहते हैं बारटेंडर. सो पीट को एक जॉब मिला बारटेंडर का एंड मैगी ऑलवेज ट्राइज टू ऊ पीट सो दैट पीट कैन यू नो. ओके यस कविता, गुड आफ्टरनून. ओके यस साक्षी, जेन आयर इज ऑल्सो अ डेब्यू नॉवल. ओके शुभेंदु, गुड आफ्टरनून. हाँ शुभेंदु थोड़ा सा लेट है, कोई बात नहीं, चलो ठीक है. सो मैगी बिगिन्स टू वर्क इन ए शर्ट फैक्ट्री एंड ट्राइज टू वू पीट हु इज अ बारटेंडर. राइट, उसके बाद क्या हुआ? फाइनली नेली कन्विंसेस पीट टू लीव मैगी. सो नेली इज पीट्स न्यू बिलवड. So Nelly doesn't like that Maggie is always trying to woo Pete. So that is why Nelly convinces Pete that please leave Maggie and come to me. Okay. And Maggie is rejected. So finally Pete leaves Maggie. And what happens? That Maggie tries to go back her home. But she is rejected by her mother also and becomes a prostitute. So Maggie has a very tragic life, right? Maggie cannot attract Pete's attention. Pete has rejected her. And finally, Maggie is also rejected by her mother and becomes a prostitute. Now later, Jimmy tells his mother that Maggie is dead. So that is basically the plot of this novel. Right? We are talking about Maggie. That is why it is known Maggie, a girl of the streets. So Maggie becomes a kind of street girl. Who has no particular you know choice, who has no particular place to live. Everybody is rejecting him, everybody is rejecting her, and she gets the job of a prostitute. That is why she becomes a street dancer. Okay, so that is how Maggie is rejected by her mother and becomes a prostitute. And later Jimmy informs his mother that Maggie is dead. Yes. अच्छा गाजी, गुड आफ्टरनून. आई वॉज जस्ट डन लंच. ओके गाजी, कोई बात नहीं, ठीक है. ओके सो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट नॉवेल, दैट इज नॉर्दंगा रैबी. नॉर्दंगा रैबी वॉज पब्लिश्ड इन 1817. मैम एडवर्ड द सेकेंड रियल बेस्ड ड्रामा है क्या, प्लीज बताए. एडवर्ड द सेकेंड, मार्लोज एडवर्ड द सेकेंड, सुमन
Edward the Second is a historical drama. Now the king is real, but actually the king has a homosexual relationship. हाँ real based आप कह सकते हो, लेकिन जो incident मार्लो ने बताया वो imaginary है. जैसे गेवस्टन के साथ उसके जो homosexual relationship का मार्लो ने जो description दिया वो imaginary है. लेकिन हाँ एडवर्ड द सेकेंड किंग रियल था और उसका एक होमोसेक्सुअल रिलेशनशिप भी था, ये भी पता चला. हाँ तो रियल बेस्ड ड्रामा ही होता है ऑलमोस्ट. इट्स अ ब्यूटिफुल प्ले बाय मार्लो. ओके सो यस आई हैव टोल्ड यू टू टेक अ सेपरेट क्लास ऑन यूनिवर्सिटी विट्स. सो यस मे बी नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट मंथ एटलीस्ट. ओके नेक्स्ट मंथ ऑन जनवरी आई विल टेक दैट क्लास. ओके एंड अ सेपरेट क्लास. यस यस वॉज मार्लो टू. हाँ नॉवेल्स का चल रहा है. हाँ यस हेलो अब्दुल, गुड आफ्टरनून, वेलकम. हाँ ये बहुत ही यू नो ब्यूटीफुल प्ले है सुमन, एडवर्ड द सेकेंड. तो हाँ मैं यूनिवर्सिटी विट्स के ऊपर एक क्लास लूँगी और वो क्लास में भी नेक्स्ट मंथ में होगा. मतलब नेक्स्ट वीक मतलब नेक्स्ट मंथ, राइट. सो मैं उस क्लास को कवर करूँगी. उसमें अदर यूनिवर्सिटी विट्स के साथ साथ मार्लो के ऊपर आई एम प्लानिंग टू टेक अ सेपरेट क्लास. सो लेट्स सी कहाँ तक हो सकता है, क्योंकि मार्लो का बहुत सारी इंपॉर्टेंट प्लेस है, राइट. नॉट ओनली एडवर्ड द सेकेंड, तंबूरलेन द ग्रेट, ज्यू ऑफ माल्टा. यस मेरा फेवरेट ड्रामा है. हाँ सुमन इट्स ब्यूटिफुल. हम लोगों का ग्रेजुएशन में था, ग्रेजुएशन का सिलेबस में था. नेक्स्ट ईयर, हाँ निष्ठा इट इज. हाँ यस एब्सोल्यूटली आई हैव फॉरगॉट, इट इज नॉट नेक्स्ट मंथ बट नेक्स्ट ईयर. यस यस एब्सोल्यूटली. हाँ तो नेक्स्ट ईयर में ही होगा, ठीक है. चलो कमिंग बैक टू टूडेज टॉपिक. नॉर्दंगर एबी पब्लिश्ड इन 1817. तो नॉर्दंगर एबी इज रिटन बाय जेन ऑस्टिन. नाउ डोंट गेट कंफ्यूज्ड, नॉर्दंगर एबे इज द फर्स्ट रिटन नॉवेल बाय जेन ऑस्टिन, ठीक है. नॉर्दंगर एबी इज द फर्स्ट रिटन नॉवेल बट इट वॉज पॉस्थ्यूमसली पब्लिश्ड. लेकिन हम लोगों को क्या पता है कि सेंस एंड सेंसिबिलिटी इज द फर्स्ट नॉवेल, है ना. लेकिन सेंस एंड सेंसिबिलिटी है फर्स्ट पब्लिश्ड नॉवेल, नॉट रिटन. सो पब्लिश हुआ था सबसे पहले सेंस एंड सेंसिबिलिटी, लेकिन जेन ऑस्टिन ने लिखा जो नॉवेल सबसे पहले वो था नॉर्दंगर एबी. समटाइम्स आई बिकम ऑगी बिकॉज ऑफ द इंग्लिश लिटरेचर इन मेनी नॉवेल्स, फिलोसॉफी, पोएम्स, पोएट्स, ऑथर्स. यस इट इज अ वेरी फास्ट सिलेबस काशी. दिस इज that is also the beauty of English literature, and that is also create that also often creates problem. Okay, so yes, nothing to do Ghazi, there are so many things, so you have to read na. Aur NTA ka to ye maksad hi hai ki wo aap sabko confuse kare, to aise tarike se questions wo set karte hain. So kya karna hai, hame bas padhte jana hai, that is the thing. I relate with Fosters. Okay Suvendu, acha chalo. तो हाँ तो जो चीज मैं बता रही थी कि जेन ऑस्टिन का जो फर्स्ट रिटन नॉवेल है वो है नॉर्दंगर एबी, ठीक है. अगर आपको क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना हो फॉर एग्जांपल कि कौन सा डेब्यू नॉवेल है ना, तो सबसे पहले आप याद रखो कि जेन ऑस्टिन का डेब्यू नॉवेल इन दैट सेंस है नॉर्दंगर एबी. लेकिन हम हमको ये पता है कि सेंस एंड सेंसिबिलिटी, लेकिन सेंस एंड सेंसिबिलिटी फर्स्ट रिटन नॉवेल नहीं है, वो फर्स्ट पब्लिश्ड नॉवेल है. হ্যাঁ শুভেন্দু এত কিছু, ইয়েস এত কিছু পড়তে লাগে. হ্যাঁ অবশ্যই খুব প্রবলেম হয়, অনেক কিছু অনেক কিছুই পড়া লিটারেচারে, যে কোনো লিটারেচার শুধু ইংরাজি নয়, বাংলা হিন্দি যে কোনো লিটারেচারই প্রচুর কিছু পড়া. তো সেই জন্যে একাধারে ইন্টারেস্টিংও আবার একাধারে একটু প্রবলেমেটিকও. আই হ্যাভ মেনি টাইমস টু রিড ফর নেক্সট এক্সাম, সো ইয়েস আই উইল রিড অল. ইয়েস গাজি. ওকে সো কামিং ব্যাক টু দ্য টপিক. सो जो मैं बता रही थी कि फर्स्ट रिटन नॉवेल है नॉर्दंगर एबी, ये आप सब याद रखना, और फर्स्ट पब्लिश्ड नॉवेल है सेंस एंड सेंसिबिलिटी, ठीक है. तो इन दैट सेंस अगर डेब्यू नॉवेल हम कहें तो नॉर्दंगर एबी ही डेब्यू नॉवेल होता है जेन ऑस्टिन का ना. यस ईश्वर गुड आफ्टरनून, वेलकम. हेलो अभिषेक गुड आफ्टरनून. मैम आप बंगाली जानते हो? हाँ सुमन मैं बंगाली, आई एम अ बंगाली एक्चुअली. ओके तो मुझे हिंदी हिंदी में कहना पड़ रहा है, ये मेरी मजबूरी है, क्योंकि आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स हिंदी समझते हो, इसलिए मुझे हिंदी कहना पड़ रहा है. हमें भी सीखना है. अच्छा चलो सीख जाओगे. ओके
कविता शुभेंदु इज टॉकिंग इन बंगाली लैंग्वेज, जो मेरा भी मदर लैंग्वेज है। ठीक है, कोई बात नहीं, मैं क्लास में बंगाली ज्यादातर नहीं बताऊंगी, मैं हिंदी में ही बताऊंगी ताकि आप सबको समझ में आए। ठीक है, ओके, चलो कमिंग बैक टू द टॉपिक। सो व्हाट इज दिस? नॉर्दंगर एबी इज अ सेटायर ऑन गॉथिक नॉवेल्स। मैंने पिछली जो गॉथिक नॉवेल्स की क्लास थी, कल की क्लास, तो उसमें मैंने आपको पढ़ाई थी कि यू नो द मिस्ट्रीज ऑफ यूडोल्फो एंड रेडक्लिफ का नॉवेल है। तो मिस्ट्रीज ऑफ यूडोल्फो नॉवेल को ही मेनली सैटराइज किया है जेन ऑस्टिन ने इस नॉवेल पर, नॉर्दंगर एबी पर। सो नॉर्दंगर एबी इज फेमसली नोन एज अ सेटायर ऑन गॉथिक नॉवेल्स, बट व्हिच गॉथिक नॉवेल? इट इज बेसिकली अटैकिंग यू नो द इट इज अ सेटायर ऑन गॉथिक नॉवेल इन जनरल, बट पर्टिकुलर जिस नॉवेल का मेंशन है इस जेन ऑस्टिन का नॉवेल में, वो है मिस्ट्रीज ऑफ यूडोल्फो बाय एन रेडक्लिफ। मैंने आपको कल के क्लास में पढ़ाया था। तो अब नॉर्दंगर एबी का क्या प्लॉट लाइन है कि कैथरीन मोरलैंड हु इज द मेन प्रोटैगनिस्ट। सो कैथरीन मोरलैंड इज अ फैन ऑफ गॉथिक नॉवेल्स, वो बहुत बड़ा फैन है गॉथिक नॉवेल्स का। ओके, सो शी इज अ वेरी वेरी यू नो एंथुजियास्टिक गर्ल हु लव्स टू रीड गॉथिक नॉवेल्स। उसका रिजल्ट क्या हुआ? अ वेरी फैन, ग्रेट फैन, पर्टिकुलरली रैडक्लिफ। सो रैडक्लिफ उसका फेवरेट राइटर है, फेवरेट नॉवेलिस्ट है, तो वो बहुत बड़ा फैन है एन रेडक्लिफ का। ठीक है, हिंदी, उर्दू, बंगाली एंड इंग्लिश मिक्स लैंग्वेजेस। अच्छा, ओके, कैथरीन मोरलैंड इज अ फैन ऑफ गॉथिक नॉवेल्स, पर्टिकुलरली एन रेडक्लिफ। सो नाउ कैथरीन हैज बिकम कैथरीन मेक्स फ्रेंड विथ इसाबेला थ्रॉप, शी इज अनदर गर्ल। सो कैथरीन मेक्स फ्रेंड विथ इसाबेला थ्रॉप एंड लेटर कैथरीन फॉल्स इन लव विथ हेनरी टिलने, ही इज अनदर कैरेक्टर इन दिस नॉवल। सो ही फॉल्स शी फॉल्स इन लव विथ हेनरी टिलने एंड इसाबेला फॉल्स इन लव विथ कैथरीन्स ब्रदर जेम्स। सो क्रॉस हो रहा है, इसाबेला फॉल्स इन लव विथ कैथरीन्स फैमिली मेंबर एंड कैथरीन फॉल्स इन लव विथ अनदर फैमिली, दैट इज टिलने फैमिली। टिलने फैमिली का जो सन है हेनरी टिलने, तो कैथरीन फॉल्स इन लव विथ हिम। नाउ व्हाट हैपेंस दैट शी विजिट्स टिलनेज हाउस एंड फेसेस गॉथिक एक्सपेक्टेशन। सो टिलनेज हाउस का जो नाम था, उसी का नाम था नॉर्दंगर एबी। ठीक है, टिलने का जो एस्टेट है हेनरी टिलने का, तो उसका नाम था नॉर्दंगर एबी। एंड व्हेन कैथरीन विजिट्स दैट नॉर्दंगर एबी, सो कैथरीन इज एक्चुअली फैंटासाइजिंग द होल थिंग। सो शी एक्चुअली इमेजिनिंग दैट इट इज द सेटिंग ऑफ द यूडोल्फो कैसल, ओके, जो एन रेडक्लिफ के नॉवेल पर था। एंड शी इज फेसिंग सम गॉथिक एक्सपेक्टेशन, सो एक्सपेक्टेशन ओनली। ठीक है, कैथरीन इज ओनली इमेजिनिंग, शी इज ओनली फैंटासाइजिंग दैट यस दिस इज अ गॉथिक स्ट्रक्चर, कहीं भी कुछ भी हो सकता है, हमेशा सब कुछ गड़बड़ लग रहा है। इट इज ओनली बिकॉज शी इज अ ग्रेट फैन ऑफ एन रेडक्लिफ, शी इज अ ग्रेट फैन ऑफ गॉथिक नॉवल। सो ये हुआ कि हेनरी प्रपोजेस हर एंड शी एक्सेप्ट। सो फाइनली वेन हेनरी प्रपोजेस टू हर, शी एक्सेप्ट। एंड वट हैपन्स दैट वेन नॉर्दंगर एबी में जब कैथरीन गया, तो उसके आसपास में जितने ही सारे लोग थे, तो वो सबको समझने लगे कि गॉथिक नॉवेल्स का ये विलेन है, ये मॉन्स्टर है ना। सो दैट इज हाउ जेन ऑस्टिन इज सैटराइजिंग। अकॉर्डिंग टू जेन ऑस्टिन दैट दीज काइंड ऑफ नॉवेल्स आर टॉकिंग अबाउट सम यू नो इम्पॉसिबल इलॉजिकल थिंग्स, ओके, एंड दैट इज वाई दीज नॉवेल्स हैव नो बेसिक इम्पॉर्टेंस, दीज नॉवेल्स आर ऑल सुपरफिशियल, दे आर जस्ट मिसलीडिंग पीपल, यू नो दे आर इवोकिंग पीपल टू बिलीव इन सुपरस्टिशंस, सुपरस्टिशंस रिलेटेड टू गोस्ट एंड अदर थिंग्स। सो ये सब कुछ मतलब यू नो यूजलेस टाइप के नॉवेल्स हैं जो जेन ऑस्टिन ने बताया, इसीलिए नॉर्दंगर एबी इज ए स्ट्रॉन्ग सटायर ऑन गॉथिक नॉवेल्स। मैम आप हिंदी भी बहुत अच्छी बोल लेते हैं। अच्छा, थैंक यू सो मच, थैंक यू। ओके, सो दैट इज द थिंग ऑफ नॉर्दंगर एबी। तो याद रखना, ये जेन ऑस्टिन का डेब्यू नॉवेल है और फर्स्ट रिटन नॉवेल है इन दैट सेंस नॉर्दंगर एबी, और जो फर्स्ट पब्लिश नॉवेल है जेन ऑस्टिन का वो है सेंस एंड सेंसिबिलिटी। चलो ठीक है, क्लियर है। अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट्स है क्लास में, मैं फिर से एक बार रिक्वेस्ट कर रही हूँ, वीडियो को लाइक करो और शेयर करो ज्यादा से ज्यादा, तो ये जरूर करना। चलो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट नॉवेल, दैट इज विवियन ग्रे।
Vivian Grey, which was published in 1826. Vivian Grey. तो ये कौन सी नॉवल है? दिस इज रिटन बाय बेंजामिन डिजरेली. ओके, रिटन बाय बेंजामिन डिजरेली एंड इट इज बेस्ड ऑन हिज इन्वॉल्वमेंट विद जॉन मरे इन द पब्लिकेशन ऑफ द न्यूज़पेपर द रिप्रेजेंटेटिव. थैंक यू शुभेंदु, थैंक यू सो मच. सो इट इज बेस्ड ऑन हिज इन्वॉल्वमेंट विद जॉन मरे. जॉन मरे के साथ बेंजामिन डिजरेली का जो इन्वॉल्वमेंट था वो किस टाइम पर था? जब वो एक न्यूज़पेपर पब्लिश कर रहे थे द रिप्रेजेंटेटिव. सो दिस नॉवल इज बेस्ड ऑन दैट एक्सपीरियंस दैट यू नो डीलिंग्स विथ जॉन मरे. ठीक है, तो विवियन ग्रे, विवियन इज द नेम ऑफ द मेन प्रोटैगनिस्ट हु हैज एन एम टू सक्सीड एज ए पॉलिटिशियन. सो विवियन का ड्रीम था कि वो एक बहुत बड़ा पॉलिटिशियन बनेगा. सो द प्रोटैगनिस्ट का ये ड्रीम था. And the whole novel is talking about how he receives that power through manipulating of a member of parliament. So, वो politician बनना चाहते थे, लेकिन उसका जो journey था to become a successful politician, वो बहुत ही honest नहीं था. तो Benjamin Disraeli is showing that how Vivian, who has a very honest dream to become a politician, who is a very good man, but what happens that when he grows up, he gradually starts manipulating to grab more and more power. So politician ki post mein bhi bahut high rank mein jane ke liye unhone kya kiya? Unhone manipulate kiya ek parliament ki member ko jo bahut hi influential member hai ek particular party ka. To Vivian ne use provoke kiya, use manipulate kiya to you know attend that post. Okay, so the whole novel is talking about that. बैकग्राउंड में जो फ्लावर्स है वो बहुत अच्छे. अच्छा, थैंक यू गाजी. मेरे फ्रेंड्स लिटरेचर के स्टूडेंट्स नहीं है. अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं. अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है. लाइक कर दिया. अच्छा ईश्वर, ओके. सो दैट इज अबाउट दिस नॉवल ऑफ बेंजामिन डिजरेली. यस, बेंजामिन डिजरेली इज दिस नॉवल. विवियन ग्रे. ओके, सो विवियन ग्रे द होल नॉवल इज टॉकिंग अबाउट the dream of a man, the main protagonist, who is going to become a politician. Okay, and Benjamin Disraeli the kon, wo the former prime minister, former PM of United Kingdom. Okay, so wo former PM the, at the same time he is also a writer, so wo khud ek politics ka member hai na, to wo PM tha. And he is actually a British politician and also a writer. Okay, so yes, that is the thing. There are also some other works by Benjamin Disraeli. Okay, so the other works are The Young Duke. This is another work. Henrietta Temple. Haan, ye bahut hi famous work hai. Henrietta Temple. Okay, Henrietta Temple. और जो मैं कह रही थी विवियन ग्रे, ये तो है ही, ये डेब्यू नॉवल है. नेक्स्ट इज कॉन्टारिनी फ्लेमिंग. हाँ, ये भी बहुत फेमस है, कॉन्टारिनी फ्लेमिंग. सो ये बेंजामिन डिजरेली का मेजर वर्क्स है. हेनरिएटा टेम्पल, वेरेनिटा, सिबिल और द टू नेशंस. हाँ, सिबिल के बारे में शायद मैंने आपको बताया था, सिबिल और द टू नेशंस. ओके, सो सिबिल है और सम पोएट्री, ड्रामा, नॉन फिक्शन, एवरी काइंड ऑफ वर्क्स आर देयर. सो बेसिकली हिज नॉवेल्स आर मोर इम्पॉर्टेंट. सो नॉवेल्स में भी ये बहुत ही फेमस नॉवेल्स है, सिबिल और द टू नेशंस, विवियन ग्रे, कॉन्टारिनी फ्लेमिंग, हेनरिएटा टेम्पल. ओके, सो दीज आर ऑल वर्क्स ऑफ बेंजामिन डिजरेली. ओके, बेंजामिन डिजरेली आई लिसन फर्स्ट टाइम मैम. अच्छा गाजी. हाँ, बेंजामिन डिजरेली इज बेसिकली अ पॉलिटिशियन. ओके, ही इज मेनली फेमस एज द फॉर्मर पीएम, बट ही हैज ऑल्सो रिटन सम इम्पॉर्टेंट वर्क्स. सो टू नेशंस जो पर्टिकुलर टर्म है वो बेंजामिन डिजरेली का कॉइनेज था, सिबिल और द टू नेशंस, सिबिल और द टू नेशंस. ओके, ठीक है, चलो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट नॉवल, दैट इज द सॉरोज ऑफ यंग वर्दर. The Sorrows of Young Werther, this is published in 1774. Okay, The Sorrows of Young Werther, published in 1774. So, it is a German novel written by Johann Wolfgang von Goethe. So, आप सबको पता है Johann Wolfgang von Goethe किस लिए famous है? Faust लिखने के लिए.
मार्लोज डॉक्टर फॉस्टस का फेमस सोर्स है, गेटे हैज रिटन द वर्क फॉस्ट। सो वो सिर्फ फॉस्ट के लिए नहीं, उन्होंने ये नॉवल भी लिखा जो उसका डेब्यू नॉवल था, द सॉरोज ऑफ यंग वर्डर। सो इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल रोमांटिक नॉवल। देखो प्लॉट लाइन क्या है, वर्दर, यंग वर्दर। सो वर्दर इज द नेम ऑफ द प्रोटैगनिस्ट। हेलो मंजू, गुड आफ्टरनून। हाँ थोड़ा लेट हो गया, ठीक है कोई बात नहीं, चलो ठीक है। सो वर्दर हैज रिटन अ नंबर ऑफ लेटर्स टू हिज फ्रेंड विल्हेम। सो इट इज रिटन इन एपिस्टोलरी फॉर्मेट, राइट, इट इज रिटन इन एपिस्टोलरी फॉर्मेट, जैसे फ्रैंकेनस्टाइन था, जैसे पामेला था। इन द सेम वे दिस नॉवेल इज ऑल्सो रिटन इन एपिस्टोलरी फॉर्मेट। सो द मेन कैरेक्टर जो है यंग वर्दर, सो वर्दर इज द नेम ऑफ द प्रोटैगनिस्ट हु इज राइटिंग अ लेटर, राइटिंग अ सीरीज ऑफ लेटर्स टू हिज फ्रेंड विल्हेम। लेटर किसके बारे में है, वर्दर बता रहा है कि ही फॉल्स इन लव विद अ गर्ल कॉल्ड शार्लोट, ओके, एंड ही फॉर द फर्स्ट टाइम फाइंड्स शार्लोट लुकिंग आफ्टर हर सिबलिंग्स आफ्टर द डेथ ऑफ हर मदर। सो शार्लोट की माँ नहीं है और शार्लोट के ऊपर ही सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, उनके जो भाई बहन है उनको संभालने के लिए। तो दिस मैन वर्दर हैज सीन शार्लोट फॉर द फर्स्ट टाइम दैट शी इज टेकिंग केयर ऑफ दोज सिबलिंग्स एंड ही फॉल्स इन लव विद द गर्ल इन स्पाइट ऑफ नोइंग दैट शी इज एंगेज्ड विद अनदर मैन कॉल्ड एल्बर्ट। ओके, सो दिस एल्बर्ट इज नॉट एडवर्ड एल्बर्ट जिसकी हिस्ट्री ऑफ लिटरेचर बुक आप पढ़ते हो, उस एल्बर्ट नहीं, ये अलग एल्बर्ट है, ठीक है। सो शार्लोट इज एंगेज्ड विद एल्बर्ट, ये जानते हुए भी वर्दर हैज फॉलन इन लव विद शार्लोट। ओके, नाउ व्हाट हैपेंस दैट लेटर व्हेन शार्लोट इज फाइनली मैरिड टू एल्बर्ट, वर्दर फील्स वेरी मच पेन एंड ही फील्स टॉर्मेंटेड बिकॉज ही कॉन्स्टेंटली ही इज एक्चुअली रिमाइंडेड ऑफ द फैक्ट दैट यस ही लव्स अ गर्ल हु कैनॉट पे बैक टू हिज लव। She is already married to Albert, so she cannot come back to Werther. So all these kinds of thoughts always torment Werther. And later Werther decides that any one of the three means Charlotte, Albert and Werther. So Werther ne further socha ki in tino mein se agar tino hi जीवित रहे तो शार्लोट के लाइफ में प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि शार्लोट को मे बी कुछ स्कैंडल्स फेस करना पड़ेगा अपनी मैरिड लाइफ में। तो इसलिए वर्दा चाहते हैं कि वो अपने ही लाइफ को खत्म कर दे ताकि शार्लोट खुश रह सके। सो फाइनली वर्दर किल्स हिमसेल्फ, वर्दर कमिट सुइसाइड एट द एंड। सो दैट इज व्हाई दिस नॉवेल इज टाइटल्ड एज द सॉरोज ऑफ यंग वर्दर। ओके, यस रूबी, गुड आफ्टरनून। अच्छा रूबी बहुत दिनों बाद क्लास पर आए हैं, चलो ठीक है। Yes. Okay. So Werther feels much pain and tormented and finally kills himself. So it's a typical romantic lover, right? So that is the sorrows of young Werther, the debut novel of Goethe. Okay. Chalo, moving on to next novel, that is East a Problem. East as aap sab jante ho, East kya hota hai? East is a particularly, you know, काइंड ऑफ फंगस। तो ईस्ट हम किस में देते हैं, ब्रेड पर देते हैं ईस्ट, और कोई भी केक बनाने के लिए ईस्ट क्यों देते हैं, ईस्ट देते हैं फॉर फर्मेंटेशन। सो फर्मेंट करता है ईस्ट, है ना। तो ईस्ट इज द टाइटल ऑफ द नॉवेल, ईस्ट अ प्रॉब्लम। ओके, सो ईस्ट हम बेसिकली ब्रेड पर ईस्ट होता है, और ईस्ट क्यों होता है, ताकि ब्रेड जो स्पॉन्जी फ्लफी टाइप का जो बात आती है ना ब्रेड पर, वो आता है ईस्ट के लिए। और इसलिए बेकरी की केक्स में देखो या फिर ऐसी टाइप की प्रिपरेशन में ईस्ट पुट किया जाता है बाहर से, क्योंकि वो बहुत ही फ्लफी और स्पॉन्जी रहे। सो ईस्ट इज एसोसिएटेड विथ फर्मेंटेशन, राइट। आई वॉज नॉट वेल मैम, दैट्स वाई, सॉरी बहुत कुछ मिस हो गया। हाँ रूबी, आप बहुत दिन से क्लास पर नहीं आए, ठीक है कोई बात नहीं। तो अभी आप ठीक हो, तो अभी क्लास को अटेंड करो, और जो क्लास आपने मिस किया रिकॉर्डिंग तो अवेलेबल है, आप देख लेना। ओके, यस, ओके, चलो हाय हेलो चल रहा है सबके बीच में, तो मैं पढ़ाऊं। अच्छा यस, ईस्ट अ प्रॉब्लम। ओके, दिस इज द नॉवल पब्लिश्ड इन 1848।
सो ये किसने लिखा? ये लिखा चार्ल्स किंग्सली ने. चार्ल्स किंग्सली का नॉवल है ईस्ट अ प्रॉब्लम. इट इज एन अटैक ऑन रोमन कैथोलिसिज्म एंड ऑक्सफोर्ड मूवमेंट. सो इट इज बेसिकली अ सटायर ऑन रिलीजियन, कैथोलिक रिलीजियन. ऑक्सफोर्ड मूवमेंट मैंने आपको बताया था लिटररी मूवमेंट की क्लास में, कि ऑक्सफोर्ड मूवमेंट में जॉन हेनरी न्यूमैन का था ऑक्सफोर्ड मूवमेंट, है ना. सो कार्डिनल न्यूमैन हम जिसे कहते हैं, तो उनका था ऑक्सफोर्ड मूवमेंट, रिलीजियस मूवमेंट था. तो इट इज एक्चुअली सटराइजिंग और अटैकिंग द रोमन कैथोलिक रिलीजियन एज वेल एज द ऑक्सफोर्ड मूवमेंट. यस. सो द टाइटल सिग्निफाइज द फर्मेंटेशन ऑफ न्यू आइडियाज. तो यहाँ पर ईस्ट का क्या सिग्निफिकेंस है? ईस्ट मीन्स द फर्मेंटेशन ऑफ न्यू आइडियाज. सो न्यू आइडियाज को फर्मेंट किया जा रहा है. न्यू आइडियाज मीन्स न्यू आइडियाज एसोसिएटेड विथ रिलीजियन. सो मे बी इट विल क्रिएट सम प्रॉब्लम, है ना. तो जब भी कोई नया चीज आते हैं तो उसे एक्सेप्ट करने में हमें प्रॉब्लम होती है. सो दैट इज वाई द नॉवल इज सबटाइटल्ड एज ईस्ट अ प्रॉब्लम. सो ईस्ट तो हो रहा है, फर्मेंटेशन तो हो रहा है, न्यू आइडियाज जेनरेट हो रहा है, लेकिन उसमें प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं. सो दैट इज वाई द सबटाइटल इज यू नो इंडिकेटिंग अ काइंड ऑफ नेगेटिव इमोशन इन दैट सेंस. एंड द हीरोज नेम इज लैंसिलॉट स्मिथ. ओके, लैंसिलॉट स्मिथ का. अच्छा, हेलो धीरेन्द्र, गुड आफ्टरनून, वेलकम. ओके, हाँ तो आप लोग गाजी अटैक मूवी की बात कर रहे हो, है ना. ठीक है, चलो कोई बात नहीं. तो नहीं, ऐसी जोकिंग नहीं है. ओके, सो कमिंग बैक टू द टॉपिक. सो चार्ल्स किंग्सली हैज रिटन दिस नॉवल. ओके, लैंसिलॉट स्मिथ इज द नेम ऑफ द हीरो. So that is the main plot of East a problem. East, yes, YEAST, East. East a problem. So East of East basically हम you know cakes और breads में use होता है ना. Yes, yes, it is East, Manju. YEAST, East a problem. A problem is the subtitle of the novel. Yeah. Yes. सो नेक्स्ट नॉवल इज फैनशॉ. फैनशॉ वॉज पब्लिश्ड इन 1828. फैनशॉ इज द डेब्यू नॉवल ऑफ. ओके, फैनशॉ इज द डेब्यू नॉवल ऑफ यू ऑल नो वेरी फेमस राइटर नेथानियल हॉथोर्न. आप सब नेथानियल हॉथोर्न को जानते हो किस नॉवल के लिए? द स्कारलेट लेटर. द स्कारलेट लेटर के लिए आप जानते हो नेथानियल हॉथोर्न को. इट इज ऑल्सो वेरी ब्यूटिफुल नॉवल बाई नेथानियल हॉथोर्न एंड इज टॉकिंग अबाउट हेस्टर प्रिंस यू नो स्ट्रगल एंड ऑल्सो द टॉर्मेंट ऑफ आर्थर डिम्सडेल, है ना. ओके, सो यस, सो रिटन बाय नेथानियल हॉथोर्न. सो नेथानियल हॉथोर्न का ये डेब्यू नॉवल है फैनशॉ. ओके, एंड द डेब्यू नॉवल इज पब्लिश्ड एनोनिमसली. पब्लिश्ड एनोनिमसली. तो प्लॉट लाइन क्या है? डॉक्टर मेलमॉथ इज द प्रोटैगनिस्ट. डॉक्टर मेलमॉथ हैज टेकन केयर ऑफ हिज फ्रेंड्स डॉटर एलेन. ओके, सो डॉक्टर मेलमॉथ का जो फ्रेंड्स का डॉटर था एलेन, उसको देखभाल की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेलमॉथ के ऊपर थी. तो मेलमॉथ ने उसे अपने साथ ही रखा. एंड एलेन इज अ वेरी ब्यूटिफुल एंड अट्रैक्टिव गर्ल. ओके, सो वट हैपन्स दैट एलेन ऑटोमेटिकली अट्रैक्ट्स द अटेंशन ऑफ मेनी people, many men like Edward Walcott and Fanshawe. So Fanshawe is also a kind of you know lover in that sense of Ellen. So both these young men are attracted towards Ellen's beauty because Ellen is very gorgeous young girl. Okay, and meets a strange man called Angler who provokes Ellen to flee with him. सो उसके बाद क्या हुआ कि एलेन के साथ एक स्ट्रेंजर से एलेन का मुलाकात हुई और वो स्ट्रेंजर का नाम था एंग्लर. सो एग्जैक्टली नो नेम इज मेंशन, द मैन इज ओनली मेंशन एज द एंग्लर. ओके, सो एंग्लर इज अ स्ट्रेंज मैन हु मीट्स एलेन एंड हु ट्राइज टू प्रोवोक एलेन सो दैट शी कैन यू नो leave behind all her suitors and she flee with him. She has to flee with Angler. Okay, so that is the thing. Ellen is a good girl.
गुड आफ्टरनून. हाँ यस गुड आफ्टरनून धीरेन्द्र. चलो ठीक है. सो प्रोवोक्स एलेन टू फ्ले विथ हिम एंड देन व्हाट हैपेंड दैट फैनशो लव्स एलेन. ओके फैनशो लव्स एलेन बट डजंट मैरी हर एज ही डाइज एट 20. सो फैनशो समहाउ फैनशो हैज अ काइंड ऑफ यू नो हेल्थ प्रॉब्लम. सो फैनशो नोज दैट ही विल डाई वेरी सून. That is why, in spite of loving Ellen, Fanshawe doesn't marry her, because in that case she will have to face the life of a widow, which will be very tiresome for her. So that is why he has not married Ellen. Okay, and finally he dies at 20. Now Fanshawe loves Ellen, but Ellen doesn't love Fanshawe. Ellen finally marries Walcott. Okay, and Fanshawe knows that Ellen loves Walcott. That is why Fanshawe leaves Ellen. And he finally dies at 20. So Ellen finally marries Walcott. Both of them are, you know, very lovable to each other. But what happens that they are barren couple. Okay, so they have not produced any kind of children. So that is how their married life is a kind of, you know, doomed life in that sense. They have no happiness in spite of being a lovable couple. And the poem the novel ends in an ambivalent tone. So the ending is not very clear. So the only thing that is certain that Fanshawe is dead. Okay. But what happens to the other characters, that is in ambivalence. So that is how the novel ends. Yes, sacrifice in love by Fanshawe. Yes, yes. Fanshawe has sacrificed his love. Okay, so that Ellen can live happily with Walcott, but Ellen doesn't enjoy happiness because they are barren couple, right? Yes. So that is the story of Fanshawe by Nathaniel Hawthorne. Okay, moving on to next novel, that is Mary, a fiction. Mary, a fiction. Okay, published in 1788. So Mary, a fiction, किसका novel है? Mary, a fiction is written by मेरी वुलस्टोन क्राफ्ट. आप सब जानते हो मेरी वुलस्टोन क्राफ्ट को फेमिनिस्ट थ्योरी का यू नो एक पायोनियर कहा जाता है. मेरी वुलस्टोन क्राफ्ट इज फेमस फॉर राइटिंग विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन. है ना. एम्बिवेलेंट मीन्स निष्ठा, इट इज अ काइंड ऑफ कन्फ्यूजन, एम्बिगुअस. ओके एम्बिगुअस एंड एम्बिवेलेंट आर ऑलमोस्ट सेम. तो एंड्स इन एम्बिवेलेंट मीन्स एंडिंग थोड़ा एम्बिगुअस है, क्लियर कट डिस्क्रिप्शन नहीं है कि एंड में किसका क्या हुआ. बस यही सर्टन है कि Fanshawe इज डेड. ओके बट द अदर थिंग्स आर ऑल एम्बिवेलेंट एम्बिगुअस. ओके यस दैट इज द थिंग. सो कमिंग बैक टू मेरी वुलस्टोन क्राफ्ट, तो सबको पता है कि मेरी वुलस्टोन क्राफ्ट फेमिनिस्ट थ्योरी का सबसे बड़ा यू नो मतलब सबसे एक पायोनियर कहा जाता है मेरी वुलस्टोन क्राफ्ट को विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन के लिए. है ना. यस यस विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन. यस मंजू, दिस इज द वेरी लैंडमार्क वर्क इन द थ्योरी ऑफ फेमिनिज्म. ओके सो मेरी वुलस्टोन क्राफ्ट हैज रिटन दिस नॉवल मेरी अ फिक्शन एंड दिस नॉवल इज टॉकिंग अबाउट द मेजर कैरेक्टर मेरी. सो मेरी इज द प्रोटैगनिस्ट हुज मदर एलिजा इज ऑब्सेस्ड विथ नॉवेल्स, नो केयर फॉर हर. So Mary has a very, you know, problematic childhood in that sense. Mary's mother, she has also written a Vindication of the Rights of Men too. Yes, Ruby, yes. Vindication of the Rights of Men, unhone likha tha Edmund Burke ke work ke ek response ke liye. So that work was a response to Edmund Burke's maybe Reflections on the Revolution in France. Haan, Shubhendu, wo men ke liye bhi likha tha. दोनों वर्क से था, विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ मेन एंड विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन. सो मेन के लिए जो वर्क था वो उन्होंने लिखा था एज अ रिस्पॉन्स टू एडमोंड बार्क्स वर्क रिफ्लेक्शंस ऑन द रेवोल्यूशंस इन फ्रांस. यस यस सुविंदु, यस. तो विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ मेन भी लिखा, विंडिकेशन ऑफ द राइट्स ऑफ वुमेन भी लिखा मेरी वुलस्टोन क्राफ्ट ने. ठीक है. हाँ यस ओके. सो मेरी ओके कमिंग बैक टू द नॉवल, मेरीज मदर एलिजा इज ऑब्सेस्ड विथ नॉवेल्स, नो केयर फॉर हर. सो मेरी हैज अ वेरी प्रॉब्लमेटिक चाइल्डहुड. मेरीज मदर इज एलिजा. सो एलिजा हैज नो सिंपैथी फॉर मेरी. एलिजा इज ओनली ऑब्सेस्ड विथ रीडिंग नॉवेल्स. ओके सो ऑब्सेस्ड विथ रीडिंग नॉवेल्स. एडमोंड बार्क गाजी, एडमोंड बार्क BURKE, एडमोंड बार्क का वर्क था रिफ्लेक्शंस ऑन द रेवोल्यूशन इन फ्रांस. So, yes. So, Mary educates herself through books.
So what happens that Mary's mother Eliza is obsessed with novels, and she has no care for her, no concern for Eliza, no concern for Mary, and that is why Mary has to educate herself through books. So Mary self-educated kya hai apne aap ko through books, okay, without any guidance of her family members. So ye bahut hi इंटरेस्टिंग बात है ना, एक गर्ल अपने आप को एजुकेट कर रहे विदाउट एनी हेल्प ऑफ द फैमिली मेंबर्स, विदाउट एनी सपोर्ट ऑफ हर मदर इवन. सो मेरी एजुकेट्स हरसेल्फ थ्रू बुक्स एंड ऑन हर डेथ बेड, हर डेथ बेड मीन्स हर मीन्स मेरीज मदर एलिजा. सो ऑन एलिजाज डेथ बेड एलिजा रिक्वेस्ट मेरी टू मैरी चार्ल्स व्हेन शी व्हिच शी हैज टू एग्री. So Charles is a wealthy man. So Eliza requests Mary that please marry Charles so that your life can be settled. And as it is it is her mother's death wish. So finally, क्या हुआ कि okay, Shubhendu. अच्छा. तो ऑन हर डेथ बेड मेरी की माँ ने उसे रिक्वेस्ट किया कि तुम मैरी कर लो चार्ल्स से. ओके एंड एज इट इज हर मदर्स डेथ विश, सो मेरी ने ना नहीं कह सका, मेरी ने एग्री कर दिया, यस आई विल मैरी चार्ल्स. सो मेरी हैज प्रोमिस्ड हर मदर. सो नाउ फाइनली मेरी मीट्स एन. एन इज अनदर गर्ल हु प्रोमिसेस मेरी टू एजुकेट हर फर्दर. सो मेरी हैज अ पैशन फॉर स्टडी. सो मेरी डिसाइड्स टू कंटिन्यू हिज एजुकेशन एंड मेरी टेक्स हेल्प फ्रॉम अनदर गर्ल हुज नेम इज एन. सो एन ने मेरी को प्रॉमिस किया कि वो उन्हें फर्दर एजुकेट करने में मदद करे. एंड व्हाट हैपेंस दैट एट द एंड एन डाइज ऑफ टीबी. नाउ व्हेन एन डाइज मेरी इज वेरी मच वेरी वेरी सैड एंड डिप्रेस्ड, ग्रीफ स्ट्रिकन एंड डिप्रेस्ड, बिकॉज मेरी थिंक्स दैट द होल एफर्ट ऑफ हर ऑफ कंटिन्यूइंग हर एजुकेशन हैज बीन नाउ लॉस्ट, बिकॉज the main supporter, the only one supporter of her education, that is Anne is now dead. So Mary is very very sad, very depressed, and Charles and Mary, so she is finally married to Charles, and Charles and Mary try to settle their lives, but there is an indication that she will die very young. So Charles loves Mary, so they are both of them are trying to settle their lives, both of them are trying to normalize their relationship, but there is an indication that Mary will also die very soon, Mary will die very young. So there is no point of prosper, so there is no scope for prospering their relationship. Okay, so that is how the novel ends, Mary a fiction. Moving on to next, that is Black Beauty, published in 1877. Very interesting title, huh? Black Beauty. Okay, so we always associate beauty with fairness. इसीलिए तो मैं कह रही थी cultural studies के class में कि जो fair and lovely, glow and lovely का जो ads है वो इतना क्यों चलता है. वो इतना इसलिए चलता है कि हम fairness को associate करते हैं beauty से, और black और जितने भी others स्किन कलर है उसे हम एसोसिएट करते हैं नेगेटिविटी से, है ना. सो सम काइंड ऑफ नेगेटिविटी, सम काइंड ऑफ बैड थिंग्स. ओके, सो ब्यूटी इज इक्वल टू फेयरनेस. सो दैट इज व्हाई ये फेयर एंड लवली, ग्लो एंड लवली का एड इतना ज्यादा चलता है हमारे देश में, और ये हम खरीदते भी है बहुत ज्यादा, है ना. तो टू लुक एट फेयर, टू लुक फेयर, यस. ब्लैक गर्ल ब्यूटिफुल, हाँ, सम काइंड ऑफ दैट इज इंडिकेटिंग इन द टाइटल, ब्लैक ब्यूटी. Published in 1877. Yes. Yes, Shubhendu, very good. It is on a horse. It is about a horse. Yes. Okay. So Black Beauty. Yes, you have read it, Shubhendu. Okay, great, great. Yes, absolutely. So Black Beauty is the name of a horse. Yes. Fair and lovely. Ha, Ghazi. Okay. So this horse is not fair and lovely, this horse is black. Okay, yes, absolutely, Shubhendu, it is on a horse. So written by Anna Sewell. Anna Sewell ka novel hai ye, iska ek subtitle hai bahut hi lamba, his grooms and companions, comma, the autobiography of a horse. A very unique thing, right? And the autobiography of a horse, that is Black Beauty. And Black Beauty, Shubhendu ne sahi kaha, ye horse ka hi naam hai.
Black Beauty is the protagonist, and the protagonist is a horse. Okay. Yes. Beauty lies in the eyes of the beholder. Wow, Deepak. Deepak has said very, precious statement. Yes, beauty lies in the eyes of the beholder. अच्छा चलो अब ब्लैक फेयर के बारे में डिबेट मत करो. तो ये जो ब्लैक ब्यूटी की बात मैं कर रही हूँ ये एक हॉर्स का नाम है ना. दिस इज नॉट एसोसिएटेड विथ एनी ह्यूमन ब्यूटी, दिस इज एसोसिएटेड विथ ब्लैक ब्यूटी. अच्छा शुभेंदु इज सेइंग फेयर एंड हैंडसम टू अनदर क्रीम. हाँ शुभेंदु के लिए फेयर एंड हैंडसम है. यस सो यस अगेन सो ब्यूटी इज नॉट ओनली फॉर फेयरनेस इज नॉट ओनली फॉर गर्ल्स, सो बॉयज को भी फेयर होना चाहिए इसलिए फेयर एंड हैंडसम. तो बॉयज जब फेयर होती है तभी बॉयज हैंडसम भी होता है. यस राइट ओके सो दैट इज द थिंग. सो कमिंग बैक टू द नॉवल दैट इज ब्लैक ब्यूटी. यस इट इज द फर्स्ट पर्सन नरेशन एज इट इज एन ऑटोबायोग्राफी, सो इट इज फर्स्ट पर्सन नरेशन. एंड हु इज द नरेटर? अ हॉर्स. द हॉर्स नेम इज ब्लैक ब्यूटी. यस द हॉर्स नेम इज ब्लैक ब्यूटी. एंड द बुक डिस्क्राइब्स द कंडीशंस अमंग हॉर्स अमंग हॉर्स ड्रॉन टैक्सी कैब ड्राइवर्स. तो जो हॉर्स ड्रॉन कैरेज की, हॉर्स ड्रॉन टैक्सी कैब की जो ड्राइवर्स है उनका क्या कंडीशंस है ये एक हॉर्स बता रहा है अपनी अपनी जुबान से, है ना. सो दैट इज अ काइंड ऑफ फिक्शनल ऑटोबायोग्राफी ऑफ ए हॉर्स बाय एना सिवल. ओके चलो मूविंग ऑन टू नेक्स्ट नॉवल दैट इज एडम बीड. एडम बीड इज द नेक्स्ट नॉवल. ओके पब्लिश्ड इन 1859. ओके गाजी यस. सो एडम बीड हैज पब्लिश एडम बीड वाज पब्लिश्ड इन 1859. सो आप सभी जानते हो एडम बीड इज अ वेरी वेरी फेमस नॉवल बाय जॉर्ज एलियट. जॉर्ज एलियट का जॉर्ज एलियट तो स्यूडोनिम है, रियल नाम क्या है? मेरी एन इवंस. राइट मेरी एन इवंस ये उसका असली नाम है लेकिन वो पेन नेम से ही बहुत फेमस है, जॉर्ज एलियट. राइट ओके सो जॉर्ज एलियट ने यूज सॉरी जॉर्ज एलियट ने इस नॉवेल को लिखा एडम बीट. सो इट इज द पैस्टोरल नॉवेल. वेयर इज द सेटिंग? इट इज सेट इन लोम सायर इन इंग्लैंड. सो लोम सायर इज द नेम ऑफ द प्लेस वेयर द नॉवेल इज सेट. ओके एंड व्हाट इज द प्लॉट? इट इज टॉकिंग अबाउट अ लव ट्राइंगल बिटवीन ब्यूटिफुल बट थॉटलेस हेटी सॉरेल. सो वेरी फेमस प्रोटैगनिस्ट है. हाँ यस मेरी एन इवंस. यस मंजू मेरी एन इवंस इज द रियल नेम ऑफ जॉर्ज एलियट. हाँ तो इस नॉवेल एडम बीट जो नॉवेल है वो एक लव ट्राइंगल है. बेसिकली द थीम इज लव ट्राइंगल. तो किसके बीच में है लव ट्राइंगल? अ थॉटलेस बट ब्यूटिफुल गर्ल हेटी सॉरेल. तो वो ब्यूटीफुल तो है लेकिन वो बहुत ही डल है. ठीक है हेटी सॉरेल एंड हर सीड्यूसर आर्थर डोनीथ्रोन. आर्थर डोनीथ्रोन कौन है? जो जिन्होंने सीड्यूस किया था हेटी सॉरेल को. तो वो भी एक कैरेक्टर है. एंड अनदर इज एडम बीट. ओके एडम बीट हु इज हर लवर. ओके एडम बीट इज हेटी सॉरेल्स लवर. एंड दीना मॉरिस इज हेटीज कजिन. सो इट इज नॉट एक्चुअली ट्राइंगल, इट इज इन दैट सेंस टेट्राएंगल हो गया. सो चारों कैरेक्टर्स इन्वॉल्व है. वन इज हेटी सॉरेल. सो हेटी सॉरेल इज इन एट द मिडल. सो हेटी सॉरेल के आसपास में बहुत सारी कैरेक्टर्स हैं जो उससे रिलेटेड है ना. तो हेटी सॉरेल को आप एक जगह पर फिक्स कर दो और उसके साथ कौन कौन जुड़े हुए हैं? उसके सीड्यूसर है आर्थर डोनीथ्रोन, उसके रियल लवर है एडम बीट एंड हेटी का कजिन है दीना मॉरिस. ओके सो दे आर द कैरेक्टर्स. मैम आज क्लास है ना 8 बजे? हाँ सुमन 8 बजे आज की क्लास है. इट इज ऑन अनदर चैनल. हाँ 8 बजे अनदर क्लास है शुभेंदु. यस इट इज ऑन अनदर चैनल फॉर यूजीसी नेट. लेट्स क्रैक एंटी यूजीसी नेट. मैं बता दूंगी एंड में. ठीक है ओके सो यस नाउ द प्लॉट इज बेस्ड ऑन द डेथ ऑफ मेरी वोस हु वाज एग्जीक्यूटेड फॉर किलिंग द चाइल्ड. सो ये एक रियल लाइफ ओके एक एक रियल लाइफ इंसिडेंट के ऊपर बेस्ड है एडम बीट. सो रियल लाइफ इंसिडेंट ये हुआ था कि मेरी घोष नाम का एक लेडी ने अपने अपने ही बच्चे को मार दिया इसलिए उसे एग्जीक्यूट कर दिया गया. सो बेस्ड ऑन दैट इंसिडेंट एक्चुअली मे बी इन्फ्लुएंस्ड बाय दैट इंसिडेंट जॉर्ज एलियट हैज रिटन दिस नॉवल.
And the character of Adam Bede's character was inspired by George Eliot's own father, and Dinah Morris's character is drawn from Aunt Samuel. Samuel George Eliot का real life aunt था, तो उसके character से influenced होकर Dinah Morris का character उन्होंने बनाया था. तो ये one kind of autobiographical ही हुआ, है ना. तो पर्सनल रेफरेंसेस बहुत है. एडम का कैरेक्टर इज मॉडल्ड ऑन एलियट्स ओन फादर, एंड डिना मॉरिस का जो कैरेक्टर है दैट इज मॉडल्ड ऑन यू नो हर आंट सैमुअल. यस यस रूबी, इट इज ऑन लेट्स क्रैक एनटीयू जिस इन इट. हाँ वाह, काजी को मेरा स्केड्यूल यू नो काजी ने रट्टा मार लिया. हाँ, 8 PM इन यूट्यूब, 8 AM in an academy and 3 PM here every day. Okay. Yes. Chalo, moving on to next novel, that is All Mayor's Folly, published in 1895. All Mayor's Folly. Okay, Dhirendra had qualified NET. Achha Dhirendra, very good, congratulations. Okay. So, yes. Okay, All Mayor's Folly, published in 1895. So, All Mayor's Folly is a work by Joseph Conrad. Joseph Conrad, you all know Conrad for his only one very famous novel, Heart of Darkness, जो कि novels के लिए भी नहीं लेकिन वो एक post colonial theoretical work ये भी बहुत famous है ना. So it is often analyzed in post colonial theory, Heart of Darkness, right? So yes, it is written by Joseph Conrad. A poor businessman. So what is the plot? The plot is talking about a poor businessman who dreams of finding a hidden gold mine and becoming wealthy. So Almayer, जिसका नाम है, तो Almayer का एक ड्रीम था कि वो अचानक से ही एक गोल्ड माइन कभी उसे मिल जाएगा और वो बहुत वेल्दी हो जाएगा. तो वेरी सिमिलर टू द स्टोरी ऑफ किंग मिडस. आप सबने सुना होगा किंग मिडस का स्टोरी. तो मिडस ने क्या किया था कि मिडस इज ऑल्सो वेरी मच ग्रीडी. सो मिडस ने ये कहा था कि मैं जिसके ऊपर भी हाथ दूँ वो अगर गोल्ड हो जाए तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, मेरी पूरी घर गोल्ड हो जाएगी, है ना. एंड अल्टीमेटली मिडस इज पनिश्ड फॉर दैट बिकॉज ही कांट ईट एनीथिंग. जो भी फूड वो खाने के लिए अपने हाथों में लेता है वही गोल्ड हो जाता है. सो दैट वॉज अ वेरी फेमस स्टोरी. आई होप यू ऑल हैव हर्ड दैट. काफी बोरिंग था क्या? बोरिंग था रूबी Heart of Darkness. Heart of Darkness is the novel or novella. हाँ दीपक, आप novella भी कह सकते हो क्योंकि ये बहुत बड़ा नहीं है, टेक्स्ट ऑलमोस्ट छोटा ही है. हाँ तो novella भी कह सकते हो. Yes, novella. हाँ novel नहीं है, in that sense it is novella. So novel का ही एक छोटा पार्ट है novella. हाँ इसका लेंथ बहुत ज्यादा नहीं है और जो अदर्स novels हैं उनमें से छोटा ही है Heart of Darkness, तो आप novella कह सकते हो. अच्छा रूबी बताओ बोरिंग कौन सा था? मैंने लिखा ना काफी बोरिंग था, तो क्या बोरिंग था? ओ हार्ट ऑफ डार्कनेस बोरिंग था. अच्छा नो रूबी, इट इज हार्ट ऑफ डार्कनेस इज नॉट बोरिंग, द डिस्क्रिप्शंस आर वेरी ब्यूटीफुल. पोस्ट कॉलोनियल थियोरी के लिए अच्छा नॉवल था. चलो ठीक है, कोई बात नहीं. अगर आपका आपको बोरिंग लगा तो कोई बात नहीं, ठीक है. तो लेकिन ये बहुत ही इम्पोर्टेंट नॉवल है, बोरिंग है भी तो भी इम्पोर्टेंट है ना, क्योंकि ये यू नो कॉन्राड का मोस्ट फेमस वर्क है एंड बहुत यू नो मच डिस्कस्ड वर्क है इन दैट सेंस. यस ओके, नथिंग बोरिंग हियर इफ वी इंक्लूड जोक. यस गाजी हैज सेड अ ब्यूटीफुल थिंग. वदरिंग हाइट्स इज अ वेरी हार्ट टचिंग नॉवल. यस धीरेन्द्र, इट इज वेरी हार्ट टचिंग नॉवल. कॉन्राड दिमाग का दही बना दे. अच्छा मार्लो याद है थोड़ा. हाँ मार्लो, यस चार्ल्स मार्लो इज द मेन प्रोटैगनिस्ट ऑफ हार्ट ऑफ डार्कनेस. हाँ अच्छा चलो, कोई बता रहे बोरिंग है, कोई बता रहे नहीं बोरिंग नहीं है. चलो ठीक है, तो कोई बात नहीं. ये भी एक मैं कल्चरल स्टडीज में कल पढ़ा रही थी ना कि इंडिविजुअल का अलग अलग. हाँ थर्ड स्पेस का थ्योरी में पढ़ा रही थी कि इंडिविजुअल का एक्सपीरियंसेस अलग अलग होता है. तो फॉर एग्जाम्पल मार्केट को देखकर कोई बोलता है कि मार्केट बहुत अच्छा प्लेस है, उसमें बहुत सारे लोग आते हैं, बहुत सारी बात होती है. और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं मार्केट बहुत क्राउडेड प्लेस है, बहुत यू नो शोर शराबा होता है, नो पीस, ऑलवेज बार्गेनिंग. सो यस, सो इंडिविजुअल ओपिनियंस आर डिफरेंट, राइट. यस हाँ मैम, इम्पोर्टेंट नॉवेला है. यस
Heart of Darkness is an important novel. Okay, so we are not talking about Heart of Darkness, we are talking about Almayer's Folly, जो कि debut novel था Conrad का. Almayer's Folly, it is talking about a businessman. तो businessman का dream था कि वो एक gold mine ढूंढ निकालेगा और वो at a glance wealthy हो जाएगा, है ना? In the wink of an eye, he will become a wealthy person. And he is married to a native Malayan girl. Okay. But later, he falls in love with Nina, and at the end, he smokes opium and dies. Okay, so he doesn't die instantly, but he smokes opium, and gradually he is getting into the darkness of death. Okay, so gradually, uska death ho gaya by smoking opium too much quantity. So yes, that is the thing. It is a serious novel about exploitation. Yes, Heart of Darkness, Deepak. Yes, it is a serious novel about exploitation of the black people. Heart of Darkness. So Heart of Darkness है अफ्रीका का वो जगह, ठीक है, जहाँ पर dark ही dark है. So dark people, ignorance. Okay, so that kind of primitive thing. Heart of Darkness. Yes. So it is a novel of exploitation. Absolutely. That is why it is very much discussed in post-colonial literature. Okay, so yes, this novel is by Joseph Conrad, Almayer's Folly. So Almayer का ये folly था, यही उसका folly था कि उसका एक ही dream था कि वो एक gold mine निकाल कर wealthy हो जाए, ठीक है? Okay, so चलो, moving on to next. I have come here for the first time, but really enjoying your class. अच्छा, thank you Dhirendra, thank you so much. Okay. So yes, next is The Time Machine. The Time Machine, published in 1895. Okay, you all know Time Machine is a very famous novel by H.G. Wells, and it is a science fiction. This novel Time Machine is considered one of the first specimens of science fiction in British literature. Okay, so H.G. Wells ka ye work tha Time Machine. So Time Machine, aap sabko pata hai Time Machine mein kya hota hai ki हम जिस टाइम पर जाना चाहें हम जा सकते हैं. तो इट इज एक्चुअली अ मशीन व्हिच कैन कंट्रोल टाइम, राइट? सो यहाँ पर भी वही सेम हुआ. तो टाइम मशीन जो नॉवल था उसका मेन नैरेटर का कोई नाम नहीं है, बस नाम है टाइम ट्रैवलर. सो द नैरेटर्स नेम इज टाइम ट्रैवलर, जो टाइम पर सवार करता है, ठीक है? सो टाइम ट्रैवलर जो नैरेटर था, उन्होंने एक मशीन बिल्ड किया. वो मशीन कैसा था? वो एक टाइम मशीन था. उस मशीन को बिल्ट उस मशीन का क्या कैपेबिलिटी था कि वो कैरी कर सकता था समवन थ्रू टाइम. सो वो जितने भी टाइम जा सके, फॉर एग्जांपल आप मैं अभी यहाँ पर आपके लिए क्लास ले रही हूँ, अगर अभी मैं चाहूँ तो टाइम मशीन में बैठकर मैं जा सकती हूँ प्री हिस्टोरिक टाइम में, ठीक है, जहाँ पर सबसे पहले मानव का जन्म हो रहा था. देयर वॉज सम काइंड ऑफ प्रिमिटिव पीपल, तो मैं उस जमाने में जा सकती हूँ. और आज से 10-12 साल पहले में क्या होगा, या फिर उससे भी ज्यादा 20-30-40-50 ईयर्स के बाद क्या होगा, मैं वहां पर भी जा सकती हूँ टाइम मशीन में ट्रैवल करके. सो फॉर एग्जांपल दिस इज 2020, यूजिंग टाइम मशीन आई कैन ट्रैवल टू 2070, राइट? यस, हाँ, टाइम मशीन, यस, टाइम मशीन इज ऑल्सो अ मूवी. हाँ, ये एक मूवी की तरह ही है. यस गाजी, यू आर राइट. ओके, सो दिस नॉवल इज ऑल्सो टॉकिंग अबाउट दैट. तो ये साइंस का एक बहुत ही बड़ा डिस्कवरी है, साइंस का एक बहुत ही बड़ा इन्वेंशन है इन दैट सेंस, कि जहाँ पर आप टाइम को कंट्रोल कर सकते हो. तो हम हमेशा लिटरेचर में क्या पढ़ते हैं कि टाइम एंड टाइड वेट्स फॉर नन, टाइम को कंट्रोल करना मुश्किल है, टाइम स्विंगेड चैरियट इज हरिंग नियर, है ना? हाँ, मीट डायनोसर्स. यस शुभेंदु, ओके, सो यू लव डायनोसॉर. यस, वेरी नाइस. बट वेन डायनोसॉर कम्स टूवर्ड्स यू एंड eat you by tearing you into pieces, that we have seen in Jurassic Park, so it will be very bad. Right, Suhindu? हाँ, तो yes, तो हम Jurassic Park के time में भी जा सकते हैं. Yes, so time machine में कुछ भी हो सकता है. So time machine कितना बड़ा invention है science का, देखो, क्योंकि time machine में हम time को control कर सकते हैं. Time को जो हमेशा हम literature में पढ़ते आए कि time swinged chariot hurrying near, है ना? Yes, Ruby, okay. सो टाइम का जो टाइम को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, टाइम अपने आप में बह जाती है, लेकिन
टाइम मशीन में टाइम को कंट्रोल करना पॉसिबल है, आप जब चाहो जिस टाइम पर चाहो आप जा सकते हो, है ना? यस, ओके, सो दैट इज द थिंग. तो यहाँ पर जो नैरेटर है टाइम ट्रैवलर, उन्होंने भी एक टाइम मशीन बनाया और उन्होंने सोचा था कि वो एक मतलब बहुत ही प्री हिस्टोरिक टाइम पर वो चले जाएंगे, विल बी इनविजिबल. अच्छा सुविंदु, ओके. सो अब मशीन तो तैयार हो गया, अब वो टेस्ट करना चाह रहे थे कि मशीन ठीक ठाक काम कर रहा है या नहीं. So to test the machine, the protagonist starts the machine and goes to 802701 AD. तो आप समझो कि ये कितने कितना टाइम कह रहा है, इतने वर्षों में चला गया इस प्रोटैगनिस्ट. और उन्होंने एलोई टाइप का एक ह्यूमन बींग्स के साथ मीट किया. तो वो ह्यूमन बींग्स था, मे बी आज से इतने सालों बाद शायद ऐसा ही होगा. तो वो ह्यूमन बींग्स है लेकिन वो बहुत ही स्मॉल हाइट का है, पर वो एडल्ट्स है, है ना? तो जैसे हमारी अभी सोसाइटी में जो ड्वार्फ होते हैं वो क्या होता है, वो दिखते हैं चाइल्ड की तरह लेकिन वो एडल्ट होता है. तो इन द सेम वे ऑल ह्यूमन बींग्स आर सेम, सो दे आर नोन एज एलॉय. ओके, सो द टाइम ट्रेवलर हैज गॉन टू दैट काइंड ऑफ प्लेस. सो एलॉय इज अ काइंड ऑफ यू नो पीपल हु आर वेरी स्मॉल, हु आर लुकिंग एज अ चाइल्ड, एज हु आर लुकिंग एज चिल्ड्रेन, बट दे आर बेसिकली एडल्ट्स. ओके, सो गाजी वांट टू स्विच ऑफ द कोरोना वायरस. चलो ये हाँ, ये एक बहुत अच्छी काम होगा अगर गाजी ये कर सके. चलो ठीक है, तो ये टाइम मशीन का कमाल है. तो उन्होंने विजिट किया टाइम मशीन पर एंड ही मीट्स एलॉय, स्मॉल चाइल्ड लाइक एडल्ट्स. ओके, अब उसके बाद क्या हुआ कि जब वो वहां पर पहुंची उस लैंड पर, एलॉय के लैंड पर, तो सडनली ही फाइंड्स हिज मशीन मिसिंग. तो किसने उसकी मशीन को चुरा लिया. तो अब वो वापस जाएंगे कैसे? तो ये बहुत ही एक हिस्ट्री है कि जिन्होंने उसके मशीन चुराया उसके पीछे वो भागते रहे, फाइनली ही हैज रिकवर्ड हिज मशीन एंड ही कम्स बैक. सो एट द नॉवल एंड्स विद द ओरिजिनल नैरेटर हु इज राइटिंग द होल स्टोरी ऑफ द टाइम ट्रैवलर. तो ओरिजिनल नैरेटर कम्स एट द एंड एंड ओरिजिनल नैरेटर सेज दैट आई एम अगेन सीइंग द टाइम ट्रैवलर इज प्रिपेयरिंग हिमसेल्फ फॉर अनदर जर्नी. सो ही हैज फाइनली कम बैक फ्रॉम द लैंड ऑफ एलॉय एंड ओके एंड यू नो ही इज प्रिपेयरिंग फॉर अनदर जर्नी यूजिंग द टाइम मशीन. So it is important because it is the one of the first specimens of science fiction novel in English literature, right? Achha, chalo. Moving on to next novel, that is Pickwick Papers. Pickwick Papers published in 1836. Okay. So Pickwick Papers mein, Pickwick Papers ka jo original title hai, wo hai The Posthumous Papers of Pickwick Club. पिकविक एक क्लब था, रिटन बाय चार्ल्स डिकेंस. अच्छा तो ये लिखना मैं भूल गया, रिटन बाय चार्ल्स डिकेंस. तो चार्ल्स डिकेंस का सबसे पहला नॉवल है पिकविक पेपर्स. ओके, इज रिटन बाय चार्ल्स डिकेंस एंड द ओरिजिनल टाइटल इज द पॉस्थ्यूमस पेपर्स ऑफ पिकविक क्लब. सो इट इज हैविंग एन एपिसोडिक पिकारिस्क स्टाइल एंड इट्स अ एनॉर्मस लॉन्ग नॉवल बिकॉज इट इज डिस्क्राइबिंग 350 कैरेक्टर्स एंड अ नंबर ऑफ इंसिडेंट्स. सो ईच एंड एवरी कैरेक्टर्स का बहुत डिटेल डिस्क्रिप्शन है इस नॉवल पर. यस, पिकविक पेपर्स नॉवल पर. तो पिकविक पेपर्स में कौन कौन सा मेन कैरेक्टर था जो पिकविक क्लब का भी मेम्बर था? तो कुछ स्टॉक कैरेक्टर्स थे, फॉर एग्जाम्पल सैमुअल पिकविक हु इज अ रिटायर्ड बिजनेस मैन. पिकविक का एक सर्वेंट था जिसका नाम था सैम वेलर. ओके, ट्रेसी टूपमैन अ लेडीज मैन. So ladies man means he is very much adorable, he is very popular among ladies. So a ladies man, Tracy Toupman. Then Augusta Snodgrass, he is a poet but he never writes any poem. So Dickens is actually satirizing these characters ki wo ek poet hai, to wo naam mein hi poet hai lekin unhone aaj tak ek bhi poems nahi likha, fir wo poet hai. Theek hai, Augusta Snodgrass. And Nathaniel Winkle who is an unskilled sportsman. तो वो अपने आप को स्पोर्ट्समैन कहते हैं लेकिन उसके पास स्पोर्ट्स का कोई स्किल्स ही नहीं है. ठीक है, ओके. यस, अ काइंड ऑफ कॉमिक बुक शुभेंदु. यस, सो इट इज टॉकिंग अबाउट दैट. सो द होल नॉवल इज एक्चुअली पोर्ट्रियल ऑफ 350 डिफरेंट कैरेक्टर्स. ओके,
Moving on to next novel, that is Lisa of Lambeth. Lisa of Lambeth, published in 1897. Okay, so Lisa of Lambeth is written by Somerset Maugham. Okay, Somerset Maugham ka novel hai. It is basically talking about the duration of 4 months. So from August to November ka jo time hai, ye describe ho raha hai is novel mein. Around the time of Queen Victoria's Jubilee celebration. क्वीन विक्टोरिया का जब जुबिली सेलिब्रेशन हो रहा था तब उसका जो टाइम है उसमें से 4 months का डिस्क्रिप्शन इस नॉवेल पर है फ्रॉम अगस्त टू नवंबर. ओके, सो लीजा लैम्बेट इज द टाइटल. हु इज लीजा? लीजा इज द मेन प्रोटैगनिस्ट. शी इज एन 18 ईयर ओल्ड फैक्ट्री वर्कर एंड शी फॉल्स इन लव विद जिम, अनदर बॉय. शी फॉल्स इन लव विद जिम एंड द मेन थीम ऑफ दिस नॉवेल इज डोमेस्टिक वायलेंस. ओके, so Lisa falls in love with Jim, but the marriage is not very, you know, happy. Lisa has to face a number of violence, beatings from her husband, and finally Lisa faces a miscarriage, and due to that she finally dies. So that is the tragic end of Lisa Lambeth, the protagonist. Okay, so domestic violence is the main theme of this novel. Yes, so written by Somerset Maugham. Okay, moving on to next novel, that is Budden Brooks, 1901 mein publish hua. Budden Brooks, yeah. Budden Brooks is a novel written by Thomas Mann. Thomas Mann ka naam aap sabko pata hai for writing Transposed Heads, hai na? Transposed Heads is the source of Girish Karnad's play Hayavadhana. मैंने एक पिछले क्लास में भी कहा था. और थॉमस मैन ने एक और भी बहुत ही फेमस नॉवेल लिखा जिसका नाम था डेथ इन वेनिस, राइट? सो दिस नॉवेल इज आल्सो रिटन बाय थॉमस मैन, हिज डेब्यू नॉवेल बडेन ब्रुक्स. सो बडेन ब्रुक्स इज ट्रांसलेटेड इनटू इंग्लिश बाय हेलेन ट्रेसी लो पोर्टर एंड द इंग्लिश ट्रांसलेशन वॉज पब्लिश्ड इन 1924. ओके, एंड अनदर थिंग इज दैट थॉमस मैन ओन नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर इन 1929. So what is the plot all about? It is the decline, talking about the decline of a wealthy merchant family over a course of 4 generations from 1835 to 1877. So a kind of family saga, you can say. It is talking about the 4 generations of a merchant family. So how the merchant family was very wealthy, you know, at the starting point, and gradually how it decreases, how it ends. Finally, okay, so that is talking about, that is discussed in this novel, right? And Hanno Budden Brooks is the name of the protagonist. Okay, yes. So, so this is the thing. Moving on to next novel, that is Madame Bovary. Yes, very famous novel, Madame Bovary, published in 1857. You all know it is written by Gustave Flaubert. Gustave Flaubert has written this novel, Madame Bovary. Okay, so Gustave Flaubert, Charles Bovary is a doctor who marries a widow, but she dies. So Charles Bovary, actually Madame Bovary ka original naam hai Emma. Okay, so Charles Bovary is the main protagonist. So Charles Bovary is a doctor. So first of all, he marries a widow, but she dies within a very short time. Next, he meets a patient's daughter, jiska naam tha Emma. एंड एमा आफ्टर मैरिज इज नोन एज मदाम बोवरी. ठीक है, अच्छा शुभेंदु कह रहे हैं माई फेवरेट. ओके, सो यस, लेटर मीट्स एज अ पेशेंट्स डॉटर एमा हु इज कॉल्ड मदाम बोवरी एंड चार्ल्स बोवरी फाइनली मैरीज हर. Charles Bovary finally marries her. Okay, Deepak is asking that which language the novel is. Okay, so which language the novel is actually written, right? You were asking that. You are talking about Budden Brooks. Deepak, Budden Brooks. Budden Brooks is written in German. Okay, Budden Brooks is written in German language. Yes, Budden Brooks is written in German language. अच्छा, यस. तो एमा इज कंसीडर्ड, सॉरी, एमा इज नोन एज मदाम बोवरी. ओके, सो फाइनली चार्ल्स बोवरी मैरिज हर.
Emma is fond of reading romantic novels and fantasizes marriage. So Emma is a very, very superficial kind of girl. So she also is a big fan of reading romantic novels, and she always thinks that the real life is almost the same like the novel. So marriage is a kind of that kind of idealistic thing. So she always loves to fantasizing the relationships. Okay. Then what happens that Emma falls ill. So we end. Okay. So Emma falls ill and gives birth to a daughter called Bertha. Okay. So Emma suddenly falls ill, and she is after her marriage, she is very much disappointed. Why? Because she is thinking that the whole world is actually like the novel, actually like the romantic novel. लेकिन रियल वर्ल्ड वैसा नहीं था, तो इसलिए एमा इज काइंड ऑफ शॉक्ड और डिसिल्यूशन्ड. बट चार्ल्स लव्स हर अलॉट. ओके, चार्ल्स लव्स हर अलॉट, बट एमा इज अ काइंड ऑफ डिससैटिस्फाइड गर्ल, फ्रस्ट्रेटेड, डिप्रेस्ड. ओके, बिकॉज उसका जो एक्सपेक्टेशंस था, वो कह रहे, वो सोचते थे कि एक फिल्म की तरह होगी मेरी लाइफ, तो वो नहीं हुआ, है ना. यस, ओके. सो शी मीट्स लियोन, ऑल्सो अ लवर ऑफ बुक्स, and later meets Radolf, who only loves her body. So Emma meets two different types of persons. So one is Leon, who is also a kind of same foolish lover of books like Emma, and later she meets Radolf, who only loves her body. Okay, so Radolf is very lustful man. Now Emma decides to elope with Radolf, but he breaks off. So Emma ka ye plan tha ki wo Radolf ke sath bhag jayegi, lekin Radolf ne is plan ko break kar diya. So again Emma falls ill and Charles is in debt. Now to for Emma's treatment, Charles has completely gone bankrupt, right? Then what happens that Emma commits suicide at the end by drinking arsenic, because Emma is so much frustrated, she is disillusioned at every step. Okay, Madame Bovary is disillusioned at every step. So she finally commits suicide by drinking arsenic, and Charles is very upset and dies in poverty. And before dying, he sends Bertha to her aunt so that she can get a job in a mill. So that is about her, their daughter's future. Okay. Yes. Okay, so the next novel is Where Angels Fear to Tread. Where Angels Fear to Tread, published in 1905. Where Angels Fear to Tread. Haruhi, it is sad ending. So Where Angels Fear to Tread is a novel written by E.M. Forster, and the title is taken from Essay on Criticism by Pope. Alexander Pope's Essay on Criticism title ka source hai. So Lilia Harrington is the main character, who falls in love with Dino on her way to Tuscany and marries him. Okay, so Lilia Harrington is the major character who falls in love with Dino on her way to Tuscany, and finally she marries him. Now she finally dies in childbirth. Another character, Harriet, tries to kidnap the baby but later feels very guilty and goes mad at the end. Okay, yes, it is by E.M. Forster. So that is the sad ending of Harriet. Harriet tries to kidnap the baby, but later Harriet feels very guilty for his work and he finally goes mad at the end. Okay. Yes. Okay, moving on to next novel, The Voyage Out, published in 1915. The Voyage Out, published in 1915. Okay. This is a novel written by Virginia Woolf. Okay, this is a novel written by Virginia Woolf. It introduces the character of Clarissa Dalloway. Okay, it introduces the character of Clarissa Dalloway. Clarissa Dalloway, आप सभी जानते हो, जो protagonist है Mrs. Dalloway novel का, उनका एक kind of introduction होता है इस novel में, ठीक है. St. John Hurst is a fictional portrayal of Lytton Strachey. Lytton Strachey, a very famous writer who is known for writing eminent Victorians. तो सारी कैरेक्टर्स कुछ रियल लाइफ पर्सोना से इन्फ्लुएंस्ड है. तो क्लैरिसा डालोवे का कैरेक्टर यहाँ पर फर्स्ट इंट्रोड्यूस किया वर्जीनिया वुल्फ में, और सेंट जॉन हर्स्ट का जो कैरेक्टर था वो था एक्चुअली मॉडल्ड ऑन लिटन स्ट्रैची. एंड हेलेन एम्ब्रोस इज अनदर कैरेक्टर हु इज मॉडल्ड ऑन वुल्फ सिस्टर वैनिसा बेल. ओके, सो दैट इज ऑल अबाउट दिस नॉवल, द वॉयज आउट. दिस इज द डेब्यू नॉवल ऑफ वर्जीनिया वुल्फ.
ओके सो यस दैट इज द एंड ऑफ टुडेज क्लास. देयर आर अ नंबर ऑफ डेब्यू नॉवेल्स, वी विल कवर इट इन अवर नेक्स्ट क्लास. ओके सो कल का क्लास भी इसी टॉपिक के ऊपर होगा, इम्पॉर्टेंट डेब्यू नॉवेल्स के ऊपर. ठीक है, तो कल की क्लास में बाकी पूरी नॉवेल्स कवर हो जाएगी. यस सो दैट इज द थिंग. प्लीज सब्सक्राइब टू द चैनल टू गेट मोर नोटिफिकेशन. एंड अनदर थिंग आई वॉन्ट टू अनाउंस दैट tomorrow at 8 a.m. I have my special class on Unacademy Learning app. So Unacademy app पर मेरी special class है, उस class पर हम discuss करेंगे feminist works. So जो books feminism, feminist theory के साथ related है, उस works को हम discuss करेंगे कल की class में. ठीक है, और आज रात की class जैसे मैं अभी बता रही थी, today at 8 p.m. आई हैव अनदर क्लास. यू ऑल नो लेट्स क्रैक NTUGC नेट चैनल पर, तो वहां पर आप ज्वाइन कर लेना. ठीक है, उस क्लास पर आप ज्वाइन कर लेना लेट्स क्रैक NTUGC नेट. वहां पर आज हम कल्चरल स्टडीज को खत्म करेंगे, जो बाकी जो इंपॉर्टेंट टर्म्स है उसे हम कंप्लीट करेंगे. फेमिनिज्म टॉपिक कल की क्लास का है सुवेंदु गाजी, फेमिनिज्म टॉपिक कल की क्लास का है. कल जो मेरी स्पेशल क्लास है उसमें फेमिनिस्ट जो वर्क्स है उसे हम डिस्कस करेंगे, जो फेमिनिस्ट वर्क्स है और जो बुक्स में जो नॉवेल्स में फेमिनिज्म का थीम है. ठीक है, उसे हम डिस्कस करेंगे. और आज की रात की जो क्लास है वो है कल्चरल स्टडीज के ऊपर, जो टॉपिक मैंने स्टार्ट करी थी तो उसको आज वो आज खत्म हो जाएगा, कल्चरल स्टडीज का इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज. ठीक है, ओके सो यस थैंक यू वेरी मच स्टूडेंट्स. अनदर थिंग इज दैट अगेन आई एम रिमाइंडिंग यू, प्लीज ज्वाइन दिस टू टेलीग्राम चैनल सो दैट नो नोटिफिकेशन कैन बी मिस्ड बाई यू. सो हाँ ओके सो दिस यू नो टेलीग्राम चैनल आप जरूर ज्वाइन कर लेना जिसने भी अभी तक नहीं ज्वाइन किया हो. ठीक है, दोज टॉपिक्स हाउ टू गेट मैम, कौन सा टॉपिक शुभेंदु, क्लासेस का टॉपिक्स, विच टॉपिक्स शुभेंदु, ओके सो यस प्लीज ज्वाइन दिस टेलीग्राम चैनल्स सो दैट यू विल बी नोटिफाइड. ओके एंड दिस इज माई रेफरल कोड BRISTI10, यू कैन ऑल्सो यूज इट टू गेट 10% डिस्काउंट NTA चैनल का. हाँ शुभेंदु, मैंने ये जो बताया ना, ये जो टेलीग्राम चैनल्स है इसमें आप ज्वाइन कर लो. मैम मेरी सारी क्लासेस का लिंक यहाँ पर पोस्ट करती हूँ डेली, स्पेशल क्लास का. हाँ ये चैनल का नाम है लेट्स क्रैक NTUGC नेट एक चैनल है और Unacademy UGC नेट एक चैनल है. जो यूट्यूब चैनल का नाम है, हाँ जो यूट्यूब चैनल का नाम है वही टेलीग्राम चैनल का भी नाम है. तो यूट्यूब चैनल का नाम भी सेम है लेट्स क्रैक NTUGC नेट एंड Unacademy UGC नेट, तो उस पर वो सेम नाम टेलीग्राम चैनल का भी है. मैंने यहाँ पर लिंक भी दे दिया, आप लिंक से भी सर्च करो तो भी मिल जाएगा, और या फिर आप सर्च बार में डायरेक्ट चैनल का नाम लिखकर भी सर्च कर सकते हो. ठीक है, तो यहाँ पर मैं मेरी सारी क्लासेस का लिंक प्रोवाइड करती हूँ डेली, बोथ स्पेशल क्लास का भी और यूट्यूब क्लास का भी. ठीक है, तो कल की क्लासेस क्लास की जो लिंक है सुबह की क्लास की मैं यहाँ पर डाल दूंगी इस दोनों टेलीग्राम चैनल पर ही. ओके तो आप ज्वाइन कर लेना. And this is my referral code, so you can also use it to unlock the free plan of Unacademy as per the new initiative. So you can also use this referral code to unlock your free classes. Okay. Yes. So yes, students, thank you very much. I hope the whole class has been very interesting and helpful for all of you. So yes, thank you for your enthusiastic participation. Thank you for your encouragement. Okay. Yes, so bye-bye, have a nice day, see you all today at 8 p.m. Okay, bye-bye.